दोस्तों आप ये जानकर शायद यकीन नहीं करोगे कि जुपिटर और सैटर्न ये दो ऐसे ग्रह हैं जहाँ पर पानी की नहीं बल्कि हीरो की बारिश होती है। झूठ बोल रहा है। जी गाइज, ऐसा इसलिए क्योंकि वहाँ के एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा कार्बन मौजूद है और जब भी मौसम में बदलाव होने के कारण वहाँ पर बिजली गिरती है तो वो कार्बन हार्ड होके ग्रेफाइट में बदल जाता है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर उसको और हार्ड करके डायमंड में बदल देता है, जिससे कि वो हीरा बन के नीचे की ओर बरसने लगता है। वैसे क्या होता अगर ये हीरो की बारिश धरती पर होती तो पैसा ही पैसा होगा।